नमस्कार दोस्तों, अगर आप सीपीसीटी की तैयारी कर रहे हैं और हिंदी टाइपिंग टेस्ट में स्पीड नहीं बन पा रही है तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको 5 ऐसे प्रैक्टिकल टिप्स बताऊंगा जिन्हें फॉलो करके आप कुछ ही दिनों में अपनी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों इंप्रूव कर सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले टिप नंबर 1 की। कीबोर्ड लेआउट को अच्छी तरह याद करना है। सबसे पहले एक ही कीबोर्ड लेआउट चूज करें। रेमिंगटन गेल या इनस्क्रिप्ट जो भी एग्जाम के हिसाब से यूज करते हैं उसी पर प्रैक्टिस करनी है आपको, और बार बार लेआउट बदलने की गलती ना करें। मेरे हिसाब से इन दोनों में से रेमिंगटन गेल जो है वो थोड़ा सा आपको इजी भी पड़ जाएगा, तो आप सभी रेमिंगटन गेल लेआउट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब टिप 2 है कि पहले एक्यूरेसी बाद में स्पीड। यहां पर सबसे पहली चीज ये है कि 95% प्लस एक्यूरेसी का टारगेट रखना है। आपको फोकस करना है कि आपकी एक्यूरेसी सबसे पहले ज्यादा से ज्यादा हो सके। गलती कम होगी तो फाइनल स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। जल्दी टाइप करने के चक्कर में मिस्टेक्स ना करें। अगर आप गलतियां कम करेंगे तो धीरे धीरे आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ जाएगी। टिप नंबर 3 है फिंगर प्लेसमेंट सही रखें। बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं, कीबोर्ड को देख देख कर टाइपिंग ना करें। अगर आप कीबोर्ड को देखकर टाइपिंग करेंगे तो आपको बहुत सारी गलतियां आप टाइपिंग के दौरान कर सकते हैं। होम रो की हैबिट बनाएं। होम रो की इतनी प्रैक्टिस करें कि आपकी उंगलियां सेट हो जाएं। इसके अलावा हर फिंगर का फिक्स्ड एरिया होना चाहिए, जैसा कि नॉर्मली बताया जाता है। टिप नंबर 4 है रोज सिर्फ 20 से 30 मिनट प्रैक्टिस करना है। रोजाना रेगुलर प्रैक्टिस करना है, आपको स्किप नहीं करना है किसी भी दिन। एक दिन 3 घंटे प्रैक्टिस और फिर 5 दिन गैप लेने से बेहतर है रोज 20 से 30 मिनट की प्रैक्टिस करना। टाइम और कंसिस्टेंसी ही स्पीड बनाती है। टिप नंबर 5 की अगर बात करें तो मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी होता है। रियल सीपीसीटी टाइमिंग के हिसाब से मॉक टेस्ट सॉल्व करें। टाइम प्रेशर में प्रैक्टिस करने से कॉन्फिडेंस बढ़ता है। हर मॉक टेस्ट के बाद अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज करें कि आपने क्या क्या गलती की है। अगर आप इन 5 टिप्स को लेकर 15 से 20 दिन फॉलो करते हैं तो हिंदी टाइपिंग टेस्ट में काफी इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और सीपीसीटी की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए हमें साथ जुड़े रहें।